अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स। आज मैं बदलते हुए मौसम की वजह से होने वाले बुखार, नज़ला ज़ुकाम और खांसी के बारे में बात करना चाह रहा हूँ। होम्योपैथी की एक बहुत अच्छी मेडिसन है जो इस बदलते हुए मौसम में बहुत अच्छा काम करती है। मेडिसन का नाम है रस्टॉक्स। रस्टॉक्स मेडिसन 30 ताकत में आप लें, सुबह दोपहर शाम तीन खुराकें लें। इससे बदलते हुए मौसम के जितने भी असरात हैं, ख़ास तौर पर नज़ला ज़ुकाम, खांसी और बुखार, ये मुकम्मल ठीक हो जाते हैं। अब रस्टॉक्स अगर आप लेना चाहते हैं तो उसकी एक बहुत अहम अलामत है। रस्टॉक्स का बुखार ज़्यादातर होता है मौसम के चेंज होने और सर्द गर्म की वजह से। यानी अगर आप अभी देख लें, आज से ये मार्च का मिड चल रहा है, तो अभी इस मौसम में तो इस बार तो सर्दी जो है वो अभी भी है, मगर सिर्फ एक हफ्ते बाद बाहर निकलेंगे तो धूप है, अंदर आएंगे तो ठंड है। अब बाहर एक बंदा धूप में काम कर रहा है या घूम फिर रहा है तो अच्छी खासी गर्मी हुई होती है, और जब अंदर कमरे में आता है तो ठंड हो जाती है। तो ये जो सर्द गर्म है, मौसम से सर्द गर्म हो जाना, इसके लिए रस्टॉक्स बहुत अच्छा काम करती है। फीलिंग ये होती है कि जो बंदा पसीने से आकर ठंड में आएगा तो उसका पसीना अंदर जज़ब हो जाएगा, पसीना रुक जाएगा। अब पसीना रुकेगा, जिस्म अकड़ जाएगा, सुबह जब उठेगा तो रस्टॉक्स के पेशेंट को लाजमी एक ख्वाहिश होती है कि काश मुझे कुछ दबा दे, काश थोड़ा सा ना, मैं मतलब बस अभी 5 मिनट बाद उठ जाऊंगा, अभी सिर्फ 2 मिनट में लेट लूं। ये रस्टॉक्स की बहुत अच्छी अलामत है कि जिस्म जो है ना बंधा हुआ होता है। दूसरी रस्टॉक्स की अलामत ये है कि रस्टॉक्स के बुखार में या रस्टॉक्स के नज़ला ज़ुकाम में जिस्म जो है वो बार बार करवटें बदलना पसंद करेगा। एक समत में बंदा पेशेंट वो जो है ना वो रह नहीं सकेगा, सारी रात करवटें बदलेगा, उसकी थकावट सारी रात दूर नहीं होगी। सुबह उठेगा तो कहेगा यार पता नहीं, लोग उठते हैं सुबह सुबह तो वो फ्रेश होते हैं, मैं उठता हूँ तो थका बांधा होता हूँ। तो रस्टॉक्स की ये एक बहुत अच्छी अलामत है। इस अलामत को मद्देनजर रखते हुए आप रस्टॉक्स का बुखार, रस्टॉक्स की खांसी, नज़ला ज़ुकाम, इसको ठीक कर सकते हैं। रस्टॉक्स में एक और ये बात याद रखें कि जिस पेशेंट को हम रस्टॉक्स देते हैं उसका नाक ज़रूर बह रहा होता है, उसकी बलगमी झिल्लियाँ जितनी भी हैं, ये म्यूकस मेम्ब्रेन गले वाली और ये नाक वाली, गले से म्यूकस पैदा हो रहा होता है। इवन के उसके ट्रेकिया जो है, सांस की नाली है, उसमें भी बलगम पैदा हो रहा होता है। तो बलगम पैदा होना रस्टॉक्स की एक बहुत बड़ी खूबी है। तो ये याद रखें कि अगर बलगम पैदा हो रहा है और उस वजह से बुखार हो गया है तो रस्टॉक्स एक श्योर मेडिसन है। रस्टॉक्स 30 ताकत में दिन में 3-4 बार दें। इसके साथ ये ज़हन में रखें कि जैसे मैंने बताया कि बदलते हुए मौसम में बुखार क्यों होता है, क्योंकि सर्दी और गर्मी का तवाज़ुन बरकरार नहीं हो पाता। कुछ लोग बड़ी जल्दी जो है वो बर्फ़ का इस्तेमाल शुरू कर देते हैं, कुछ लोग बड़ी जल्दी कमरों से निकलकर बैग खुली हवा में लेटना शुरू कर देते हैं, जो छत पर सोना शुरू कर देते हैं। और इसी तरह इसका उल्ट, कुछ लोग काफ़ी देर गुजरने के बावजूद कमरों में बंद रहते हैं और वो फील कर रहे होते हैं कि सर्दी है। तो इस सारे यानी एडजस्टमेंट जो है ना मौसम के साथ, ये आपका जिस्म अपना खुद बताता है। हर बंदे की अपनी तबीयत है, अपना मिजाज है, उसे बेहतर पता है कि वो अंदर लेटेगा तो क्या सूरत हाल है और बाहर लेटेगा तो क्या सूरत हाल है। बस ज़रा अपने साथ कम्युनिकेशन रखें। अगर बाहर लेटते हुए आपको ठंड लग रही है तो आप अंदर हो जाएं, और अंदर लेटते हुए गर्मी लग रही है तो आप बाहर हो जाएं। मगर इस तरह पंखा चलाना है, बाद घर में 4 अफराद हैं और अगर एक ही कमरे में 3-4 अफराद सो रहे हैं तो कोई कहेगा जी मुझे तो गर्मी लग रही है, मैं तो पंखा चलाऊंगा। अब दूसरे शख्स को अगर पंखा चलाने से सर्दी लग रही है और पंखा चलाना मजबूरी है तो वो कोई इस तरह की एडजस्टमेंट करे जहां उसे हवा नहीं लग रही, या वो कमरा चेंज कर ले या कमरे से बाहर किसी सूरत में। तो अक्सर बुखार की ये शिकायत आम देखी गई है कि जब एक पेशेंट हमारे पास आता है तो वो यही कहता है जी कि वो मेरे मतलब साथी को, मेरे कमरे वाले को, मेरे रूममेट को, मेरी सिस्टर को या मेरी मिसिज को गर्मी लग रही थी, उसने पंखा चला दिया। अब मैं सोया रहा, मुझे ठंड लगती रही, मैं मतलब सोया रहा, बर्दाश्त करता रहा, तो सुबह बुखार हो गया। तो इसी तरह बगैर जरूरत पंखा चलाने से भी हो जाती है। तो इन चीज़ों को एडजस्ट करना है, क्योंकि अभी जब मौसम चेंज होगा तो डॉक्टरों के पास रश लग जाता है इन पेशेंट्स का,
और बसा का तो मेडिसिन इतनी गैर जिम्मेदारी से उन्हें दी जाती है कि वो बजाय ठीक होने के और मेडिसिन से मेडिसिन और फिर एंटीबायोटिक्स और पता नहीं क्या क्या शुरू हो जाता है। बजट भी खराब होता है, बंदा जो है काम काज से भी जाता है। तो इस सारी वो फटीक से बेहतर है कि आप थोड़ी सी एहतियात कर लें। यानी अगर आपने बर्फ का पानी इस्तेमाल करना शुरू करना है तो वो मौसम जो है वो अच्छी खासा गर्म हो चुका हो, और उसमें भी आप मतलब मोत दिल थोड़ा थोड़ा जो है ना वो ऐसा ऐसा जो है ना वो ठंडे पानी का इस्तेमाल शुरू करें। अगर आप पंखा चलाना चाह रहे हैं तो पंखे को इस तरह इस्तेमाल करें कि पंखा जो है वो डायरेक्ट जो है वो आपको बकायदा यानी ठंड ना लग रही हो। ऐसा ना हो कि पसलियों में ठंड उतर रही है और आप जो है फिर भी उसे बर्दाश्त कर रहे हैं। तो इन चीज़ों का एहतियात करें। और बदलते हुए मौसम में अगर आप ये सब्जियों की यखनी, जब भी ठंड लगती है तो सब्जियों की यखनी पी लें, बस बंदा उसी दिन ठीक हो जाता है। इसी तरह आप अदरक और लेमन का कावा पी सकते हैं, फौरन ठीक हो जाता है। तो ये थोड़ी सी एहतियात रखें ताकि ना आपको डॉक्टर के पास ज़्यादा ना जाना पड़े। ज़्यादा मेडिकेशन जितनी भी खासतौर पर एलोपैथिक मेडिसिन है, आपको पता है कि वो इम्यूनिटी पर बड़े बुरे असरात डालती है। तो उसका बेहतरीन तरीका यही है कि आप अपने आप का ख्याल रखें और बदलते हुए मौसम के साथ अपने आप को बदलें। उससे पहले या उसमें बाद में अपने आप को ना चेंज करें। उम्मीद है कि ये वीडियो आपको आपके लिए मुफीद साबित होगी। अगर वीडियो आपको पसंद आए तो इसको लाइक और शेयर ज़रूर करें ताकि दूसरों का भी फायदा हो। आप सबका बहुत शुक्रिया।